फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल का ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको ना नीचे की साइड में ऐप्स का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप जो लिखा हुआ है इसे आपको टैप कर लेना है, ठीक है। अब दोस्तों, आपको इस वाले पेज में ना नीचे की साइड एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड स्टोरेज का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पे अगले पेज में क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है, तो आपके कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए, एक काम और ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो छोटा सा माइक होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण आवाज जो है कॉल करते समय नहीं जाती है। तो ध्यान रखना, माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है। अगला काम ये करना, मोबाइल फोन का ना इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है, ठीक है। नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे आपको टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। नीचे आपका पेज आता है, इसमें इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।